एक पान के पत्ते को ले लीजिए और आगे और पीछे हिस्से को काट दीजिए। उसमें 2 चुटकी अजवाइन, 2 लौंग, लौंग के ऊपरी हिस्से को ही लेना है, उसकी डंडी को नहीं लेना है, और उसमें आधा चम्मच शहद ऐड कीजिए और उसको धीरे धीरे अपने मुंह में डालकर चबाइए और उसका रस अंदर लीजिए। इससे लंबे समय से जमा आपके छाती का कफ, बलगम, खांसी जड़ से खत्म हो जाएगा। ये भी जान लीजिए ऐसा क्यों होगा, क्योंकि पान जो है बलगम को पतला करता है और अजवाइन उस कफ को बाहर निकालने में आपकी सहायता करता है और शहद खांसी को जड़ से खत्म करता है। तो ये टिप आप भी एक बार ट्राई करके देखो, खुद कहोगे कि कमाल का रिजल्ट।